व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। तो मैं आज इतना खुश इसलिए हूँ क्योंकि आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं ये स्लाइम। तो आप स्लाइम देख सकते हैं, उसके अंदर से ये एक स्पाइडरमैन में निकला है। हाँ, मतलब इसके साथ फ्री आया था ये स्पाइडरमैन। सो अब करते हैं स्लाइम को अनबॉक्स। ओके, सो इसको खोलते हैं अब इस डिब्बी को। हम निकालते हैं अभी स्लाइम को। अभी स्लाइम मैंने निकाल दिया इसके बाहर। ओ यार, ये कितने औसम है। सो अभी खेलते हैं इससे अभी थोड़ी देर। ओके, सो अभी एक यूट्यूब पे क्लिक हो रही थी जिसमें जो एक बंदा है वो स्लाइम को चिपकाता है और उसे बड़ा करते जाता है और वो होती जा सकती है। तो आज हमारे पास ये स्लाइम भी है, तो आ जाओ ट्राई करते हैं इसको। चलो ये गाइस, हमने यहाँ पे स्लाइम आपको दिख नहीं हो रही होगी अगर एक सेकेंड, ये मैंने यहाँ पे कुछ ऐसे चिपका दिया है और अब मैं फ़ोन को ऐसे तो नहीं रख सकता। रुक जाओ गाइस, एक सेकेंड। सरफेस और ऊंचा कर दिया है, कैमरे में अब हल्की सी तो आ रही होगी, तो इतना ही बहुत है। सो अरे यार, तो टूटती जा रही है वैसे। सो अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। और हाँ, अगर आपको इस स्टूडियोज़ की मेरी जो मैंने नया लिया है, अगर आपको उनकी उसके अंदर वीडियो चाहिए तो आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड